आज से पहले आपने कभी कटे हुए प्याज के ऊपर शैम्पू डाली है? नहीं ना, तो जल्दी से कटे हुए प्याज के ऊपर शैम्पू डाल के ये छोटा सा काम आप भी कर लें। इससे आपका, आपके घर वालों का बहुत ही बड़ा मसला बड़ी आसानी से हल हो जाएगा, वो भी बगैर पैसे लगाए। चले हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं। सबसे पहले आपने ले लेना है एक प्याज। प्याज को छीलने के बाद आपने उसको इस तरीके से कद्दूकस कर लेना है। कद्दूकस करने के बाद अब आपने ले लेनी है चाय वाली छन्नी। चाय वाली छन्नी की मदद से आपने प्याज का अच्छी तरीके से पानी निकाल देना है। जिस तरीके से आप वीडियो में देख रहे हो, आप इस तरीके से भी प्याज का पानी निकाल सकते हो। उसके बाद अब आपने ले लेनी है शैम्पू। प्याज के पानी के अंदर आपने डाल देनी है 1 चम्मच भरकर शैम्पू। शैम्पू डालने के बाद 1 चम्मच भरकर आपने इसके अंदर एलोवेरा जेल डाल देनी है। इन सब चीज़ों को आपने बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। जब आप इसे मिक्स करेंगे तो एक बहुत ही ज़बरदस्त ये जेल सी बन जाएगी। जब आप इसे मिक्स करेंगे तो आप देखेंगे कि एक बहुत ही कमाल की जेल बन रही है। अब मैं आपको बताती हूँ इसका इस्तेमाल आपने किस तरीके से और कैसे करना है। अगर आपके भी सर में बहुत ज़्यादा डैंड्रफ की वजह से बाल गिरते हैं या फिर आप